अगर कभी खांसी के बारे में जानना हो तो सिंपल है। क्या करना है? अपना नाक 2 मिनट के लिए बंद करना है और मुंह से सांस लेना है। तुरंत आपको 2 मिनट या 3-4 मिनट बाद खांसी आने लग जाएगी और तुरंत ही आपको पानी पीना चाहिए। एक्चुअली क्या होता है, जब सर्दी होती है तो सिंपल चीज़ है। नाक हमारी बंद हो जाती है, बच्चों की बेसिकली। बच्चों की नाक बंद हो जाती है क्योंकि छोटे नोज ब्रोक्स छोटे हैं और उनको मुंह से सांस लेना पड़ता है। जब ठंडी हवा डायरेक्टली मुंह में आती है तो पोस्टीरियर वाले सरफेस पे इरिटेट करती है, खिंच खिंच करती है, इसलिए खांसी आती है। तो कोशिश ये करें, गर्म पानी पिलाएं।